नमस्कार, मैं हूं प्रशांत सिंह चौहान और आप देख रहे हैं अलार्म इंडिया न्यूज। जनपद एटा के थाना रिजोर पुलिस ने मुखबिर की सटीक सूचना पर छापामार कार्रवाई करते हुए अवैध शस्त्र फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है तथा मौके से एक फैक्ट्री संचालक को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। इस संबंध में अपर पुलिस अधीक्षक एटा संजय कुमार ने जानकारी देते हुए बताया है कि पकड़े गए अवैध शस्त्र फैक्ट्री संचालक के कब्जे से भारी मात्रा में बने अधबने अवैध शस्त्र बरामद किए गए हैं। पकड़े गए शस्त्र फैक्ट्री संचालक को जेल भेजे जाने की कार्रवाई की गई है। टीम और रिजर्व पुलिस ने एक संयुक्त कार्रवाई में शस्त्र फैक्ट्री बरामद की है, जिसमें 20 तमंचे बरामद हुए हैं, जिसमें 10 बने और 10 अधबने। इसमें दोनों बोर के तमंचे हैं। एक मुलजिम गिरफ्तार हुआ है पप्पू इलाहाबादी, जो सहावर का रहने वाला है। इसका फैक्ट्री यहाँ पर चला रहा था और इसकी बरामदगी के साथ पूरी फैक्ट्री बरामद हुई है, जिसमें सारे उपकरण बरामद हैं। अवैध अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल अलार्म इंडिया न्यूज़ को और देश व दुनिया से जुड़ी खबरों को पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को।